हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखें नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज से हम बात करेंगे रेडमी फ़ोन्स के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फ़ोन्स में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल करना चाहते तो गाइस यह वीडियो को आखिरी तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको देखिए लैंग्वेज एंड इनपुट पे क्लिक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आप देखिए मैनेज कीबोर्ड पे क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पे आप देखिए जीबोर्ड पे क्लिक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आप देखिए प्रेफरेंसेस पे क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन की प्रेस ऑप्शन दिया आता है, तो आप इसे ऑन कर लीजिएगा। तो गाइस जैसा आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फ़ोन्स में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा। एंड अगर आप अपने फ़ोन्स में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते तो इस टाइप से देखिए आप कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर सकते। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।